कैसे समझेंगे तेरी शान ज़माने वाले। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, क्या आप चाहते हैं कि आपकी आवाज़ भी बिल्कुल ऐसी हो जिस तरह आपने पहले रिकॉर्डिंग सुनी? तो आपने सिंपली क्या करना है, आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपने सर्च बार पे क्लिक करना है। जो ही आप सर्च बार पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आपने यहाँ पे लिखना है वॉइस चेंजर। जब आप वॉइस चेंजर लिख देंगे तो आपने सिंपल यहाँ से सर्च कर लेना है। सर्च करेंगे तो ये आइकन है उसका, देख लें। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, आपने इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने के बाद मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे कुछ ऐड वगैरह भी आएंगे, आपने ऐड्स को कट कर देना है। तो आपकी फ़ाइल में जो ऑडियो मौजूद है आप उसको भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, न्यू रिकॉर्डिंग भी आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके मोर के ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऐप्स मिलेंगे इस तरह के। तो आपने यही डाउनलोड करना है, यहाँ से आप रिकॉर्ड करेंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यहाँ पे कुछ फ़िल्टर आ जाते हैं, ये देखें। ये जो वैली वाला फ़िल्टर है ना, ये वाले, ये आपने सिलेक्ट करना है, इसको सेव करना है। सेव करने के यहाँ पे भी आपको एड्स मिलेंगे, एड्स आपने देखना है पूरा। तो ये एड्स को आप काट कर दिया। अब ये रिकॉर्डिंग आपकी गैलरी में डायरेक्ट सेव हो जाएगी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वीडियो पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। हाजी अशरफ म्यूज़िक, वॉइस ऑफ पाकिस्तान।